अरे चट देनी मार देनी खींच के तमाचा ही हाथ देले पाकिस्तान के पापा। अरे देख भैया देख, रोहित शर्मा भाई पहला टेस्ट की मार से ये टकलू बॉस पागल हो गया है। क्या बेहतरीन बेहतरीन गाना गा रहा है यार। अबे हाँ टकलू बॉस यार, सुने हैं तुम इंडिया टीम से बहुत बुरी तरह से कूटे गए हो पहला टेस्ट में। अभी दूसरा टेस्ट भी बचा हुआ है, तुम लोग को मुझे लग रहा है उसमें भी कूटे जाओगे, क्योंकि तुम्हारी टीम ऐसी टीम नहीं है जो इंडिया को पछाड़ सके। भैया हम तो कहते हैं कि तुम लोग इंडिया से खेलो ही मत, ये लोग बेईमान है साला, हर बार हरा देते हैं सबको।